60 सेकंड के अंदर iQOO 12 5G के मेन फीचर्स के बारे में जानने वाले हैं, तो लाइक तो बनता है। इसमें 6.78 इंच की एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है। 50 मेगापिक्सल का OIS कैमरा देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी तगड़ा है। सेल्फी कैमरा 16 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। बात करें प्रोसेसर की तो स्नैपड्रैगन 8 Gen 3 प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि सबसे तगड़ा है। बात करें रैम की तो 256 GB 512 GB स्टोरेज देखने को मिलता है। 5000 mAh की बैटरी और 120 वोल्ट का फास्ट चार्जर, और ये इसकी प्राइस है 50K।